हरिओम प्रिय मित्रों, आज मैं बताने वाला हूं खांसी, नजला, जुकाम, किसी भी तरह के प्रकृति में विकृति आने के चलते आपके शरीर के सिस्टम में सर्दी, जुकाम, कफ, बुखार अगर हो रहा है तो एक चीज का अवश्य इस्तेमाल कीजिए। चाय पीजिए। कौन चाय? वह चाय नहीं, वह चाय तो पीना ही नहीं है, बिल्कुल जहर है। चीनी वाले सभी सामान को छोड़ देना है। मैं बताता हूं अजवाइन की चाय। अजवाइन, एक चम्मच अजवाइन को एक गिलास पानी में पूरा उबालिए और उबालने के बाद जब पूरी तरह से उबल जाता है तो उसमें थोड़ा गुड़ डाल दीजिए और गुड़ डाल करके उसको फिर थोड़ा हीट कर दीजिए और उस चाय को आप दिन में 1 बार, 2 बार, 3 बार आप ले सकते हैं, तीनों टाइम। वैसे आप सुबह और शाम तो अवश्य लेना है। जब आप खांसी के, कफ के यानी कि मौसम के होने वाले परिवर्तन को आपको ठंड सी लग रही है और गर्मी का जब अटैक होता है, जब दोनों का मिलन होता है तो वह उस समय जो है आपका शरीर जुकाम से, नजला से भर जाता है, तो उसको समय क्या करना है कि अजवाइन के चाय को आपको पीना है। प्रिय मित्रों, मैं आपको यह बिल्कुल एक अद्भुत ऐसा औषधि बता रहा हूं, इसको आप चाहें तो सालों भर प्रयोग कर सकते हैं। प्रकृति के अनुसार आपके वो अजवाइन को ज्यादा मात्रा में उबालना नहीं है, यानी कि 1 चम्मच आप तो प्रतिदिन ले सकते हैं। पेट के समस्त विकृतियों के साथ साथ इसमें थोड़ी सी आप 2, 4, 5 पत्ते तुलसी की भी डाल सकते हैं और इस चाय को आप पीजिए तो पेट के समस्त विकृतियों के साथ साथ सर्दी, जुकाम, नजले से आप राहत पा सकते हैं। क्योंकि अजवाइन जो है दिव्य गुणों से भरपूर, एंटीऑक्सीडेंट, प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने वाला यह अजवाइन जो है एक प्रकृति का दिया हुआ अभूतपूर्व वरदान है। इस चाय को आप नित्य प्रतिदिन पीजिए और वह चाय आप छोड़िए, आज से ही असर दिखाई देने लगेगा। यह नहीं है कि 2-4 दिन के बाद दिखाई देगा, आज पीजिएगा और आज से ही इसका असर बिल्कुल चालू हो जाएगा। हम चाय पी करके, कॉफी पी करके करते हैं क्या? शुगर को निमंत्रण दे देते हैं। चाय नहीं पीना है, आज से संकल्प लेना है। अगर चाय पीना है तो तुलसी की पत्ती का चाय पीना है, अजवाइन का चाय पीना है, उसमें इलायची डाल करके चाय पीना है, दालचीनी की चाय पीना है, लेकिन वैसे वो सब चाय नहीं पीना है। इसको आप संकल्प लीजिए। इसी के साथ मैं अपने वीडियो को बंद करता हूं। बहुत ज्यादा लंबा वीडियो भी पसंद नहीं है।